दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आपकी हड्डियां कमजोर हो गई हैं, हड्डियों से कट कट की आवाज आती है यानी कि क्रैकिंग साउंड आती है आपके ज्वाइंट से, तो आपको अभी इसी वक्त सावधान हो जाना चाहिए। या फिर आपकी हड्डियों में लुब्रिकेंट की कमी है यानी कि जो हमारे जोड़ होते हैं उसमें लुब्रिकेंट होता है जिसे हम बोलचाल की भाषा में ग्रीस कहते हैं। इसके अलावा हड्डियों में लचक पड़ना, चलते हुए बैठते हुए ऐसे महसूस होना कि घुटनों में लचक पड़ रही है। इसके अलावा दोस्तों हड्डियों में गैप पड़ जाना, अगर आपको भी ऐसा महसूस होता है तो आप तुरंत इन चीजों को खाना शुरू कर दीजिए। आज मैं आपको उन चीजों के बारे में बताने जा रहा हूँ। कुछ लोग ऐसे होते हैं जब वो चलते हैं, उठते हैं, बैठते हैं तो उनकी हड्डियों से आवाज आनी शुरू हो जाती है। इसे मेडिकल भाषा में क्रैप्टस कहा जाता है। हमारे जोड़ों में लुब्रिकेंट नाम का लिक्विड होता है। जब ये लिक्विड के अंदर हवा भर जाती है तो ये हवा बबल्स के रूप में हो जाती है और जब हम चलते हैं, बैठते हैं तो ये बबल्स बस्ट होते हैं। जब ये फूटते हैं तो आवाज आती है। अगर हम इसका ट्रीटमेंट नहीं करते हैं तो आगे चलकर ज्वाइंट पेन अर्थराइटिस में कन्वर्ट हो जाती है। यानी कि अर्थराइटिस गठिया वो भयंकर बीमारी है जिसमें असहनीय दर्द होता है, जोड़ों में सूजन हो जाती है और चलना फिरना तक मुश्किल हो जाता है। दोस्तों हमारे जोड़ों में ल्यूब्रिकेंट होना चाहिए यानी कि वो ग्रीस होनी चाहिए, लेकिन इसके अंदर हवा नहीं होनी चाहिए। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बता रहा हूँ जिसे अगर अपने डाइट में शामिल करते हैं तो जिनकी हड्डियों से आवाज़ आती है या फिर लुब्रिकेंट की कमी है, घुटनों में कमर में दर्द रहता हो, जोड़ों में कहीं भी लचक पड़ती है, हड्डियों में कहीं भी गैप है तो वो दूर हो जाता है। आज मैं आपको 4 होम रेमेडी बताने वाला हूँ, यानी कि 4 ऐसे घरेलू नुस्खे बताने वाला हूँ जो कि आपको रोजाना यानी कि डेली बेसिस पे इस्तेमाल करना है। दूसरा वाला कब प्रयोग करना है, तीसरा वाला किस समय प्रयोग करना है, कितनी मात्रा में होनी चाहिए, सही समय क्या होनी चाहिए, क्या इसका सभी लोग सेवन कर सकते हैं या किसी को अवॉइड करना भी है। इसके अलावा योग कौन सा करना चाहिए, प्राणायाम कौन सा करना चाहिए, दोस्तों सब मैं आपको इस वीडियो में विस्तार से बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद ज्वाइंट पेन से संबंधित यानी कि अर्थराइटिस, गठिया रोग से संबंधित, जोड़ों के दर्द, कमर दर्द से संबंधित दूसरी कोई भी और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो मैं आपको नुस्खा बताऊंगा, रेमेडी बताऊंगा, कुछ भी स्किप नहीं करनी है और इसे लगातार 1 महीने तक लेना है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो रेमेडी आपको प्रयोग करना है वो है मेथी दाना यानी कि फेनुग्रीक सीड्स। मेथी दाना में भरपूर मात्रा में न्यूट्रिएंट्स, मिनरल्स होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, विटामिन होते हैं, फाइबर होता है। मेथी को वातनाशक औषधि के रूप में जाना जाता है। आपको करना यह है कि रात को सोने से पहले 1 छोटी चम्मच मेथी दाने को इस तरह पानी में भिगोकर रख देना है और उसे ढक देना है। जैसे आप सुबह उठो तो बगैर कुल्ला किए, बगैर ब्रश किए आपको 2 गिलास हल्का गर्म पानी पीना है। उसके 10 मिनट के बाद इस मेथी दाने का सेवन करना है। मेथी दाने और मेथी पानी को सेवन करने से पहले इसे थोड़ा गर्म करना होगा। आप हल्का गर्म कर लें, छान लें और मेथी दाने को चबा चबा कर खा लें और ऊपर से जो हल्का गर्म पानी है उसे पी लें। यह आपके घुटनों के दर्द, जोड़ों का दर्द, हड्डियों से आने वाली कट कट की आवाज 50% तक कम कर देता है। चलिए बात करते हैं रात को सोने से आधे घंटे पहले आपको कौन सा प्रयोग करना है। लेकिन कृपया दोस्तों एक चीज का जरूर ध्यान दीजिएगा, आपको ऐसा नहीं करना है कि आप मेथी दाना का प्रयोग कर रहे हो तो रात वाला प्रयोग आप स्किप कर रहे हो, यानी कि रात वाला प्रयोग आप छोड़ दो। ऐसा बिल्कुल भी ना करें। आपको सभी नुस्खे प्रयोग करने हैं। इसके साथ ही योग प्राणायाम भी करना है। सभी को बैलेंस करके रखना है ताकि ये जो चीजें हैं वो डाइजेस्ट हो सके। योग प्राणायाम करेंगे तो तभी ये चीजें डाइजेस्ट होगी और आपको घुटनों के दर्द, कमर दर्द और घुटनों में जो लुब्रिकेंट की कमी है उससे भी आपको राहत मिलेगी। चलिए जानते हैं दूसरे प्रयोग के बारे में। दोस्तों दूसरे प्रयोग में आपको लेना है 1 गिलास गाय का देशी शुद्ध दूध। वैसे शुद्ध दूध मिलना काफी मुश्किल है, लेकिन आपके घर के आसपास तबेला हो तो तबेले से जाकर लेके आइए। यहाँ पर हमें गाय का दूध ही इस्तेमाल करना है, लेकिन गाय का दूध ना मिले तो आप भैंस का भी दूध इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन गाय का मिले तो ज्यादा अच्छा है। इसमें आपको चुटकी भर हल्दी मिलाना है। बाजार में जो हल्दी पाउडर मिलता है उसे नहीं मिलाना है क्योंकि वो अक्सर डुप्लीकेट होते हैं। आप गांठ वाली हल्दी बाजार से ले आइए, उसे ग्राइंड कर लीजिए, पाउडर बना लीजिए और उस पाउडर का इस्तेमाल कीजिए। और अगर आपके पास कच्ची हल्दी है तो कच्ची हल्दी ज्यादा अच्छा है। आपको इसमें लगभग 5 से 7 ग्राम की मात्रा में हल्दी मिलाना है और गर्म कर लेना है और रात को सोने से पहले इसका सेवन करना है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है। वात को खत्म करने के लिए हल्दी बहुत ही अच्छा होता है। जिनके जोड़ों में कटकट की आवाज आती है, कमर में दर्द, घुटनों में दर्द, हाथ पैरों बदन में दर्द रहता है,
अर्थराइटिस के जिनको भी प्रॉब्लम रहती है, ये रेमेडी के इस्तेमाल करने से सारी प्रॉब्लम्स जड़ से खत्म हो जाएंगे। तो चलिए अब देखते हैं अगले प्रयोग के बारे में। इसका आपको 2 तरह से सेवन करना है, एक दिन एक तरीके से और दूसरे दिन दूसरे तरीके से। पहले दिन आपको शाम का जो समय होता है 4 से 5 बजे का, यानी कि दोपहर के खाना खाने के 2 से ढाई घंटे के बाद का, उस समय हमें थोड़ी सी भूख लगती है, तो उसमें आपको भुने हुए चने का सेवन करना है। लगभग 50 ग्राम भुने हुए चने आपको खाने हैं। और उसके दूसरे दिन सुबह के समय आपको भीगे हुए चने का सेवन करना है। चने का सेवन आपको लगभग 15 से 20 ग्राम गुड़ के साथ करना है, और गुड़ वो भी शुद्ध होना चाहिए, यानी कि डार्क कलर का जो गुड़ होता है वो शुद्ध होता है, केमिकल फ्री होता है। जो हल्का पीला सफेद गुड़ जो है उसका इस्तेमाल नहीं करना है। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो, डार्क कलर का गुड़ ही इस्तेमाल करना है। ये गुड़ आपको किसी भी किराने की दुकान में, ग्रोसरी शॉप में मिल जाएगा। आपको 15 से 20 ग्राम गुड़ के साथ चने का सेवन करना है। लेकिन एक बात का भी ध्यान रखें कि जिन्हें भी यूरिक एसिड की प्रॉब्लम है, जिनके भी शरीर में यूरिक एसिड की मात्रा ज्यादा है, वो चने का सेवन भूलकर भी ना करें। बाकी लोग कर सकते हैं। इसके अलावा आपको एक चीज और ऐड करनी है, वो है अलसी, फ्लैक्सीड। फ्लैक्सीड दोस्तों लुब्रिकेंट की जो कमी है घुटनों में, वो कमी को पूरा करने में हेल्प करता है। साथ ही साथ हड्डियों को भी मजबूत करता है। अलसी में ओमेगा 3 फैटी एसिड पाए जाते हैं, और वो भी उच्च क्वालिटी का ओमेगा 3 पाया जाता है, जो ओवरऑल बॉडी के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। ये स्किन, बालों और हड्डियों को हेल्दी रखने में काफी हेल्प करता है। तो आपको लगभग 20 ग्राम की मात्रा में रोजाना अलसी का सेवन करना है। अलसी आप भून कर ले सकते हो या फिर ऐसे ही खा सकते हो, नहीं तो सबसे बढ़िया तरीका है अलसी के सेवन करने का, और वो है अलसी का लड्डू। अलसी लड्डू का रेसिपी आपको YouTube में मिल जाएगा। आप रोजाना 1 से 2 अलसी का लड्डू का सेवन कीजिए। ये घुटनों के दर्द, जोड़ों में दर्द, कमर दर्द, बदन दर्द को ठीक कर जो लुब्रिकेंट की कमी है जोड़ों में, वो भी पूरा करेगा। साथ ही साथ ये पूरे ओवरऑल बॉडी के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। लेकिन इसमें भी सावधानी है कि जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं, जो गर्भावस्था में हैं, उन्हें अलसी का सेवन नहीं करना है, क्योंकि अलसी की तासीर गर्म होती है। तो इसलिए प्रेग्नेंट महिलाएं अलसी को अवॉइड करें। इसके साथ ही आप अनुलोम विलोम करें, वीरभद्रासन करें। यह आसन घुटनों को मजबूत बनाता है। जो जकड़े हुए कंधों और घुटने होते हैं उनको फ्री करने में हेल्प करता है। ये कंधों से तनाव मिटाकर शरीर को संतुलन प्रदान करता है। त्रिकोणासन कीजिए। त्रिकोणासन हमारी टांगों, घुटनों व टखनों को मजबूत करने में हेल्पफुल है। यह साइटिका और कमर दर्द में बहुत ही फायदेमंद है। यह घुटनों की नस, कमर, जंघा के संधि व नितंब में खिंचाव उत्पन्न करके आपको गतिशीलता प्रदान करता है। तो आप वीरभद्रासन कीजिए, त्रिकोणासन कीजिए और अनुलोम विलोम कीजिए। ऐसे एक्सरसाइज कीजिए, योगा कीजिए जिसमें शरीर में खिंचाव पैदा हो। तो दोस्तों इस तरह से आप घुटनों के दर्द, कमर दर्द, जोड़ों में दर्द, बदन दर्द और हाथ पैर के दर्द से छुटकारा पा सकते हो, और साथ ही साथ जो घुटनों में लुब्रिकेंट की कमी है वो भी पूरी कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आई होप आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी होगी, फायदेमंद लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ शेयर कर देना, और हौसला अफजाई के लिए जाते जाते वीडियो को लाइक करते हुए जाना। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।